जय हिंद भाई। हाँ तो भाई सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल के एग्ज़ाम को हुए बहुत टाइम हो गया है। इसके आंसर की भी आ गई थी 17 से 20 के बीच में आई थी मार्च के अंदर। तो अभी इसका रिज़ल्ट जो आना पहले तय था वो था 11 अप्रैल को, लेकिन वो किसी कारणवश नहीं आ पाया। उसका रीज़न भी आपको बताऊंगा मैं। तो अभी मेन सवाल ये है कि सर इसका रिज़ल्ट कब आएगा, कट ऑफ क्या रहेगी और जो टाइपिंग टेस्ट है वो कब होगा। तो भाई इसके ऊपर हम अभी विस्तार से बात करेंगे, आपको हर एक चीज़ का डाउट क्लियर करेंगे। बाकी अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट अपडेट है सबसे पहले आपको मिले। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। ठीक है, चलिए देखिए कि सर एग्ज़ाम का जो रिज़ल्ट है वो 11 अप्रैल को आना तय हुआ था। कि सर 11 अप्रैल को आना तय हुआ, लेकिन सर ये आया नहीं। फिर क्या था कि मैं देख रहा था कंटिन्यूसली, मैं वीडियो नहीं बनाना चाह रहा था। फिर कई टीचर्स ने ये बोला कि इसका जो रिज़ल्ट है वो सर 19 अप्रैल को आएगा। तो बेटा मैं 19 तक भी देखता रहा, 19 को भी नहीं है। ठीक है, तो अब इसका रिज़ल्ट आना कब चाहिए। तो बेटा उन्होंने इस चीज़ को नोटिस नहीं किया, जिन भी टीचर ने वीडियो बनाई है, कि एसएससी ने अब की बार जो पीएफटी के एडमिट कार्ड्स थे उन्होंने सीआरपीएफ की वेबसाइट पे छोड़े। क्यों छोड़े, इसका रीज़न ये था क्योंकि एसएससी की वेबसाइट पहले से ही स्लो चल रही है, क्योंकि उसके ऊपर सीजीएल के फॉर्म जो हैं वो उनकी जो एप्लीकेशन विंडो है वो ओपन है अभी। ठीक है, इस वजह से एसएससी अपनी साइट पर नहीं डाल सकती थी क्योंकि सर्वर क्रैश होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। ठीक है बेटा, तो इसलिए उन्होंने सीआरपीएफ की हेल्प ली और सीआरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर उन्होंने अपलोड किए एडमिट कार्ड। ठीक है, एसएससी ने अभी जो है फाइनल अपनी आंसर की है वो अपलोड की है, उसकी वजह से भी उनकी साइट में प्रॉब्लम्स आ रही है। इसलिए उन्होंने सीआरपीएफ की वेबसाइट को अपना एक हथियार बना के चले हैं कि ताकि हमारी साइट को कोई दिक्कत नहीं। तो इनके जो पीएफटी के एडमिट कार्ड्स हैं वो भी आ चुके हैं। अभी बच्चे इनको डाउनलोड कर लेते हैं, 24 तारीख तक आपको वेट करना है। आपका जो रिज़ल्ट है वो आपको कहीं ना कहीं 26 अप्रैल को या 27 अप्रैल को, कब बेटा, ना तो 11 को आया ना 19 को आया, तो आएगा ये 26 अप्रैल या फिर 27 अप्रैल को, और सुबह ही आ जाएगा ये। कितने बजे आ जाएगा, सुबह 10 बजे। ठीक है बेटा, सुबह 10 बजे आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा 26 या 27 अप्रैल को। तब तक आपको वेट करना है, कोई भी ट्विटर कैंपेन वगैरह नहीं चलाना है, क्योंकि बहुत से बच्चों को ये होता है कि सर ट्विटर कैंपेन चलाने से क्या पता रिजल्ट जल्दी आ जाए। बेटा आपने पेपर दिया है, आपको पता है आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, आंसर की आई थी, आपने देखा है कि हाँ भाई ये क्वेश्चन गलत था, आपने उसके ऊपर ऑब्जेक्शन भी राइज किया है, आपने ये भी पता है कि आपके इतने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। अब आपको ये है कि आपको तो आपका रिजल्ट तो श्योर है कि हाँ हमारा रिजल्ट ये है, वो तो आपके सामने आई गया है, जो जो ऑप्शन आप करके आए हो, आंसर की आपने देखी होगी। अब आपका तो ये है कि सर कट ऑफ कितने छोड़ेंगे, अब आपको तो वो वेट करना है। तो आप फिजूल में ही क्यों उसके ऊपर की ट्विटर कैंपेन चलाते हैं, बेटा उससे कोई बेनिफिट नहीं होने वाला। अच्छा, दूसरा क्या है कि सर कट ऑफ क्या रहेगी। तो बेटा मैं आपको बताऊं तो जो टाइपिंग के लिए कट ऑफ है, टाइपिंग के लिए सीआरपीएफ के नोटिफिकेशन के अंदर क्लियरली मेंशन है कि ओबीसी और जो एससी एसटी हैं इनको 25%, ओबीसी को 30% और जो जनरल है उसको 35% मार्क्स लाने कंपलसरी हैं टाइपिंग के लिए एलिजिबल होने के लिए। लेकिन नंबर ऑफ स्टूडेंट ज़्यादा पास होंगे तो उसकी वजह से ये क्राइटेरिया उनका मिनिमम था। अभी उनका मैक्सिमम क्राइटेरिया क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। जो जनरल है, जनरल के लिए कहीं ना कहीं आपको 46 मार्क्स चाहिए ही चाहिए टाइपिंग में जाने के लिए। ओबीसी के लिए मैं बता दूं तो ओबीसी के अंदर आपको 40 प्लस होनी चाहिए भाई। हो सकता है 41 चली जाए, हो सकता है 42 चली जाए, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। और जो एससी और एसटी है इसके लिए आपको 37 प्लस होने चाहिए। ये थी आपकी कट ऑफ जनरल, ओबीसी, एससी और एसटी। ये कट ऑफ है आपकी कंप्यूटर टेस्ट के लिए, यानी कि टाइपिंग टेस्ट के लिए। अगर आप टाइपिंग टेस्ट निकाल देते हो तो उसके बाद में एक कट ऑफ और आएगी, उससे पहले आपके फिजिकल मेडिकल करवाए जाएंगे। अगर आप उसमें क्लियर आउट हो जाते हो तो
उसके बाद एक लिस्ट निकलेगी आपकी फाइनल कट ऑफ की, उसके बाद आपको बताया चलेगा कि आपकी फाइनल कट ऑफ की। अब फाइनल कट ऑफ अगर मैं आपको अभी बता दूंगा तो थोड़ा सा चेंजमेंट हो सकते हैं उसके अंदर। अब चेंजमेंट क्यों हो सकते हैं, कई बच्चे क्या है कि फाइनल कट ऑफ देख के अभी जाना, मतलब जिनके कम नंबर बन रहे हैं वो हो सकता है कंप्यूटर का जो टेस्ट होता है टाइपिंग टेस्ट उसमें जाए ही ना, कि हमारे तो नंबर ही इतने नहीं बन रहे, हम क्यों ही जाएं। तो बेटा इसलिए कट ऑफ हम नहीं बताते हैं। फाइनल कट ऑफ जब आपके फिजिकल मेडिकल सब कंप्लीट आउट हो जाएंगे उसके बाद आपको फाइनल कट ऑफ बताई जाएगी, तब तक नहीं बताएंगे। हमें ऐसा नहीं है कि हमें अभी पता है, हमें भी नहीं पता है। हम जो आपकी फाइनल कट ऑफ है वो आपके एनालिसिस पे बताएंगे, कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स फिजिकल में पास हुए, कितने टाइपिंग में पास हुए, कितने मेडिकल में पास हुए, उसी के ऊपर जो है फाइनल कट ऑफ बनती है। ऐसे तुक्का लगाने को तो मैं बोल सकता हूँ कि 55 नंबर वाले ही टाइपिंग टेस्ट देने जाएँ, 56 वाले ही जाएँ, उनका ही फाइनल में सिलेक्शन होगा। लेकिन बेटा ऐसा नहीं होता है, क्योंकि बहुत बार देखा गया है कि कम नंबर वाला बच्चा भी कंप्यूटर टेस्ट पास कर जाता है, 50 वाला भी कर जाता है, उसका भी सिलेक्शन हो जाता है। फाइनल में बच्चे नहीं कर पाते हैं, 90 नंबर वाले भी बच्चे टाइपिंग क्लियर नहीं कर पाते। ठीक है बेटा, तो इसलिए फाइनल कट ऑफ का तो जिक्र ही नहीं है अभी। हाँ, कंप्यूटर टेस्ट के लिए आपको इतने नंबर होने कंपलसरी हैं भाई, अदरवाइज़ आप नहीं जा पाओगे कंप्यूटर टेस्ट के लिए। बाकी टाइपिंग टेस्ट कब से, ये भी मेन रोल था इसका, जो था कि टाइपिंग टेस्ट जो है वो आपके कहीं ना कहीं 22 अप्रैल से लेके और 29 अप्रैल तक पहले शेड्यूल किए गए थे। लेकिन मैंने आपको बताया जैसा कि एसएससी की वजह से इनमें भी चेंजमेंट हुआ है, और ये चेंजमेंट अब आपको कब देखने को मिलेंगे कि सर ये टाइपिंग टेस्ट अब कब होगा। पहले क्या था इसकी डेट, पहले इसकी डेट थी 22/04 से लेकर और ये थी 27/04, यही थी क्या। लेकिन अब इस डेट में नहीं होंगे, अब जो ये होने वाले हैं वो होंगे 15 मई से 23 मई तक। ठीक है बेटा, अब ये आपके अब होंगे, मतलब कहीं ना कहीं 1 महीने का टाइम बच्चों को और मिल गया। 1 महीने का नहीं मान सकते पर कहीं ना कहीं 20 दिन का टाइम और मिला है बच्चों को। ठीक है बेटा, तो जो भी टीचर्स हैं या फिर जो भी यूट्यूबर्स हैं जो अलग अलग फाइनल कट ऑफ के ऊपर वीडियो बनाते हैं, तो उनकी वीडियो से थोड़ा दूर ही रहो। मैं नहीं बोल रहा वीडियो मत देखो, वीडियो देखो, लेकिन अपने आप को डिमोटिवेट मत करना। हो सकता है जो मैंने कट ऑफ बताई है इसमें भी 1-2 नंबर कम जाए, लेकिन इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखना है कि जो भी बच्चा कंप्यूटर टेस्ट के लिए या फिर टाइपिंग टेस्ट के लिए क्वालिफाई करता है वो बच्चा बिल्कुल से अपना टेस्ट देने जाए, बिल्कुल पीछे ना हटे। क्योंकि बेटा किस्मत का किसी को नहीं पता होता। कई मैंने ऐसे ऐसे केस भी देखे हैं जो बच्चे 90 नंबर ले फिरते हैं लेकिन उनका टाइपिंग टेस्ट नहीं हो पाता है, टाइपिंग क्लियर नहीं कर पाते हैं, और 50 नंबर वाला बच्चा जॉब लग जाता है, 46 वाला भी लग जाता है, 48 वाला भी लग जाता है, 90 नंबर वाला घर पे बैठा रहता है। तो ये अपने मन से निकाल दें कि हमारे नंबर कम है। अगर बेटा आप कंप्यूटर टेस्ट के लिए एलिजिबल हो तो बिल्कुल से जाइए, टेस्ट दे के आइए, एक एक्सपीरियंस होगा आपको नेक्स्ट वैकेंसी के लिए। और अगर आपका लक साथ रहा, अगर कट ऑफ फाइनल कट ऑफ कम बढ़ती है तो हो सकता है आपका सिलेक्शन भी हो जाए। लेकिन घर बैठे रहने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, देख के आइए, आपको एक अलग एक्सपीरियंस होगा, एक इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा कि हाँ भाई हमने ये स्टेज तक पहुँचे हैं, हमने कंप्यूटर टेस्ट को क्वालिफाई किया, मेडिकल क्वालिफाई किया, फिजिकल क्वालिफाई किया। हो सकता है किसी कारणवश आपका नहीं हुआ, 1-2 नंबर से रह गए, तो आपको अलग मोटिवेशन मिलेगा कि यार मैं 1-2 नंबर से ही तो रहा, अगर थोड़ा सा मेहनत और करूँगा नेक्स्ट वैकेंसी के अंदर तो हो सकता है मैं क्वालिफाई कर सकूँ। ठीक है, तो मेरी विनती इतनी है कि जो भी बच्चा टाइपिंग टेस्ट के लिए एलिजिबल हो वो ज़रूर से ज़रूर अपना टाइपिंग टेस्ट देने जाए। बाकी अपन जैसे ही रिज़ल्ट आएगा उसके ऊपर मैं वीडियो बना दूँगा। तो चैनल को आपको क्या करना है, सब्सक्राइब करना है, अपने दोस्तों में शेयर करना है, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाला नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे, है ना। मिलते हैं अगली वीडियो के लिए। जय हिंद, और कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में डालना मत भूलिए। जय।